अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपके साथ मिनी ट्रैक्टर के छोटे टायर बनाने का तरीका शेयर करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, काफ़ी आसान तरीका है और काफ़ी कम लागत आती है इस पे। कोई ये मुश्किल काम नहीं है, काफ़ी आसान काम है। और आप देखिए कैसे बनाते हैं हम मिनी टायर। तो दोस्तों, इसमें दो मटेरियल मेन है। एक है ये पॉपुलर के पाइप जो बिल्डिंग के अंदर सीवरेज का काम करते हैं, एक ये है। और दूसरा एक फ़ोम है जो आसानी से हर मार्केट से मिल जाता है। तो दोस्तों, आप वीडियो देखते रहिएगा और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है कि किस तरह हमने अपने छोटे ट्रैक्टरों के टायर बनाते हैं। दोस्तों, अगर हमारी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। और आप वीडियो देखें।